Hello friends, welcome back to our channel. In today's video, I want to tell you how to solve sound problem. दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है या स्पीकर के अंदर डस्ट या पानी चला गया है, कोई आपको कॉल करता है तो रिंगटोन नहीं बजता है, इस तरह साउंड रिलेटेड आपके फ़ोन में जो भी प्रॉब्लम हो रहा है, इस वीडियो को पूरा देखिए, आपका प्रॉब्लम 100% ठीक हो जाएगा। नंबर 1, फ़ोन रिस्टार्ट। कभी कभी टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से या हेडफोन निकलने के बाद उसका आइकॉन रह जाते हैं, जिसकी वजह से फ़ोन में स्पीकर का आवाज़ बंद हो जाता है। इसे ठीक करने के लिए फ़ोन को एक बार रिबूट करना पड़ेगा। साइड में दी गई पावर ऑन को दबाए रखिए, फिर आपके सामने पावर ऑफ मेनू चला आएगा। यहाँ से अपना फ़ोन रिबूट कर सकते हैं। रिबूट मतलब फ़ोन अपने आप बंद होकर ऑन हो जाएगा, फिर मोबाइल का स्पीकर साउंड भी ठीक हो जाएगा। अगर स्पीकर के अंदर डस्ट या पानी चला गया है तो उसका सलूशन थोड़ी देर में बताऊंगा, पहले कुछ सेटिंग्स चेक कीजिए। नंबर 2, साउंड सेटिंग्स। दोस्तों, रिबूट करने से अगर आपका प्रॉब्लम ठीक नहीं हुआ है तो आप फ़ोन की सेटिंग्स ओपन कीजिए। सेटिंग्स ओपन करने के बाद साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। दोस्तों, यहाँ पे मीडिया, रिंगटोन और अलार्म साउंड का वॉल्यूम मैक्सिमम सेट कर दीजिए। इसके बाद अगर साइलेंट मोड ऑन किया हुआ है तो उसे ऑफ कर दीजिए, नहीं तो कॉल रिंगटोन नहीं बजेगा। इसके साथ सेकंड ऑप्शन को भी ऑफ रखना है। अगर डू नॉट डिस्टर्ब में कोई भी सेटिंग्स ऑन किया हुआ है तो उसे भी ऑफ कर दीजिए। फिर शेड्यूल ऑन टाइम में कोई भी टाइम ऐड नहीं रहना चाहिए। अब यहाँ से बैक आइए और फिर से सेटिंग्स कॉल करके नीचे की ओर जाइए। इसके बाद एडिशनल सेटिंग्स में जाइए, एक्सेसिबिलिटी में जाइए, फिर हियरिंग पर क्लिक करना है। दोस्तों, यहाँ पर मोनो ऑडियो सेटिंग्स टर्न ऑन कर दीजिए। इससे आपको गेम खेलते समय या मूवी देखते समय बहुत बढ़िया साउंड मिलेगा। इसके बाद ऑडियो बैलेंस का ये जो ब्लू लाइन दिख रहा है, इस लाइन को लेफ्ट और राइट के बीच में रखना होगा, नहीं तो एक साइड में ज़्यादा सुनाई देगा और एक साइड में कम। दोस्तों, इन सभी सेटिंग्स को चेंज करने के बाद अब अपने फ़ोन में कोई भी गाना चलाकर साउंड चेक कीजिए। अभी तक ठीक हुआ है कि नहीं आपको पता चल जाएगा। नंबर 3, क्लियर स्पीकर। दोस्तों, कई बार स्पीकर के अंदर धूल मिट्टी या पानी चला जाते हैं, जिसकी वजह से पहले ऐसा आवाज़ नहीं आते हैं। दोस्तों, इसके अंदर से डस्ट निकलने का एक तरीका है। कुछ हाई फ्रीक्वेंसी साउंड है, अगर आप फुल वॉल्यूम में उसे बजाएंगे तो ये डस्ट पार्टिकल स्पीकर से अपने आप बाहर आ जाएंगे। गाइज, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर स्पीकर क्लीन करने का एक ऑडियो लिंक दे दूंगा। पहले आप इस पेज को ओपन कीजिए। इसके बाद स्क्रॉल करते हुए नीचे की ओर जाना है। यहाँ पर आपको 2 ऑडियो साउंड देखने को मिलेगा, एक 5 मिनट का है और एक 3 मिनट का है। मोबाइल में वॉल्यूम फुल करके एक के बाद एक ऑडियो प्ले कीजिए। ये जो हाई फ्रीक्वेंसी ऑडियो है, ये आपके फ़ोन में बहुत तेज आवाज़ में बजने लगेंगे। इसी दौरान फ़ोन को टेबल पर रख के धीरे धीरे चेक करते रहिए। जब तक आपके स्पीकर से सारी चीज़ बाहर नहीं आ जाते या आपका स्पीकर ठीक नहीं हो जाते, आप इस प्रोसेस को चालू रखिए। स्पीकर क्लीन करते समय हेडफोन वगैरह डिस्कनेक्ट कर दीजिए। दोस्तों, इस तरीके से आपके फ़ोन से डस्ट या पानी आसानी से निकल जाएगा और आपका स्पीकर फिर से काम करने लगेगा। नंबर 4, कॉल साउंड। कई बार कॉल के दौरान आवाज़ नहीं आते हैं। यदि आपके फ़ोन में कोई समस्या है तो सबसे पहले जिस फ़ोन वाले से आप कॉल कर रहे हैं उस पर टैप एंड होल्ड करके रखें। फिर एक पॉपअप आएगा, यहाँ पर क्लिक करते ही ऐप सेटिंग्स में चले जाएंगे। इसके बाद नीचे की ओर जाके क्लियर डेटा पर क्लिक करें। अब इसका ऑल डेटा क्लियर कर दीजिए। इसका डेटा क्लियर करने से आपका कॉल हिस्ट्री या कॉल रिकॉर्डिंग डिलीट नहीं होगा। दोस्तों, आप किसी भी नंबर पर कॉल लगाइए। अगर अभी भी कॉल साउंड कम आ रहा है तो वॉल्यूम अप बटन दबाइए। यदि कॉल साउंड कम हो गया है तो इसे बढ़ा दें। इसके बाद स्पीकर आइकन पर क्लिक करें और देखें इसका साउंड फुल किया हुआ है या नहीं। अगर कम है तो बढ़ा दीजिए, फिर आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल था। तो इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।